व्हाट्स अप गाइस, मैं हूँ हिरन अमीन। तो गाइस मैं अभी आया हूँ बड़ौदा ऑब्वियसली, क्योंकि अंकिता यहाँ पे रहती है। एंड गाइस आज का स्पेशली आना इसलिए हुआ है बिकॉज अंकिता खरीद रही है नई कार। अब कौन सी कार है वो मुझे अब तक उसने बताया नहीं, उसने बोला सरप्राइज़ है। एंड लेट्स सी कौन सी गाड़ी है एंड क्या कलर है, कुछ भी मुझे बताने के लिए वो तैयार नहीं है। बोले साथ में चलेंगे। एंड मैंने सोचा कि ब्लॉग कर लेता हूँ, अभी जस्ट यहाँ पहुँचा हूँ। मैंने सोचा इतना लंबा मैं यहाँ पर आ रहा हूँ वगैरह वगैरह बताऊँ, उतना टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो जस्ट अभी उसके रेसिडेंट के नीचे मैं पहुँचा हूँ। एंड उप्स, पार्किंग की जगह मैंने ग्राउंड फ्लोर पर ले ली। बट एनीवेज गाइज ब्लॉग करूँगा। एंड मेरे दिमाग में आया एक छोटा सा प्रैंक। वेल छोटा तो नहीं है बट या इट्स अ प्रैंक जो मैं यूटिलाइज़ करूँगा। जैसे कि अंकिता ने बोला है कि वो मुझे गाड़ी कौन सी है बताना नहीं चाहती है, क्या कलर है बताना नहीं चाहती है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं उसके ऊपर एक प्रैंक प्ले करूँगा जो शायद मैंने थंबनेल में या टाइटल में भी नहीं लिखा होगा। तो गाइज़ अभी मैं बेसमेंट में जा रहा हूँ, अंधेरा हो जाएगा। तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ आपको क्या करना है। प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, हिट द बेल आइकन, लाइक द वीडियो एंड कमेंट बिलो। आपके कोई भी आइडियाज़ वगैरह हो तो आप यहाँ पे कमेंट में मत बताओ, आप अपने व्यूज़ बताओ। एंड गाइज मुझे डीएम करो, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो एंड वहाँ पे मुझे आइडियाज़ बताओ बिकॉज यहाँ पे अंकिता सारे कमेंट्स पढ़ती है। तो गाइज एंजॉय द वीडियो एंड लेट्स सी कौन सी गाड़ी वो लेती है। आप मुझे भी कॉमेंट में मुझे बताओ आपके गेसेस के उसने कौन सी गाड़ी ली होगी। गाइज टेक केयर एंड एंजॉय द वीडियो। तो मैंने अंकिता को पिक कर लिया है। आप सोच रहे होंगे वो पीछे क्यों बैठ रही है, बिकॉज पूरी फैमिली आ रही है। तो आगे इसके पूरी फैमिली को पिकअप करने आया है। ये पूरी फैमिली को मैं पिकअप करने के लिए आया हूँ। एंड गाइस हम लोग साथ में जाएंगे। अभी तक अंकिता मुझे बता नहीं रही कि कौन सी गाड़ी है एंड क्या कलर है वगैरह। तो अब हम मिलेंगे सीधा शोरूम पे, है ना अंकिता? बिकॉज मैं ड्राइव कर रहा हूँ तो आई विल नॉट रिकॉर्ड। तो हम लोग पहुँच गए हैं। अंकिता हाई। ये अंकिता के फादर, ये अंकिता की मदर, क्यूट क्यूट। और आज मम्मी की बर्थडे है। हैप्पी बर्थडे गाइस, सब लोग कमेंट करो हैप्पी बर्थडे मॉम। मतलब मॉम करोगे तो अभी चलेगा। भारत माता की जय। ओके गाइस, तो अंकिता ने तो मुझे बताया नहीं है, अभी तक नहीं बताया कि कौन सी गाड़ी वो ले रही है, कौन से कलर की ले रही है। बट इतना मुझे पता चल गया पहुंचने के बाद कि नेक्सा में से गाड़ी ले रहे हैं। ये रहा नेक्सा। अंकिता एक और चांस दे रहा हूँ, बताना मुझे। अंदर जाना, पता चल जाएगा। ओके गाइस, तो ये अब तक मुझे नहीं बताना चाहती है कि उसने कौन सी गाड़ी ली है। लेट्स गो इनसाइड एंड सी कि गाड़ी आखिर कौन सी है। यहाँ पे तो नहीं पड़ी है कोई। लेट्स सी। ये है अंकिता की सिस्टर की डॉटर। हाँ, सबको किसी दे ऐसे दे मम्मी ऐसे हाय हाय गाइस। अब तो लाइक बनता है। शोरूम के अंदर फ़िलहाल एक ही गाड़ी पड़ी है और मुझे पता नहीं कौन सी है। लेट्स सी कौन सी गाड़ी है। अच्छा, XL6 है सुजुकी की स्मार्ट हाइब्रिड नेक्सा में। बट यहाँ पे अभी एक ही गाड़ी पड़ी है तो आई एम नॉट श्योर कि अंकिता की ये है या कोई और है। बाहर कोई गाड़ी पड़ी है पर शायद कोई और कस्टमर की लग रही है, जो कि है बलेनो वाइट। अंकिता उससे पूछता हूँ। इधर एक हो गया है, चलते चलते। अच्छा मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या यहाँ पे पूरे इतने सारे कस्टमर्स बैठे हैं। शोरूम के अंदर एक ही गाड़ी पड़ी है। अब ये लोग तो बुकिंग वाले लग रहे हैं, ठीक है। एंड डिलीवरी तेरी ये गाड़ी की है। तो ये वाली तो नहीं है ना XL6? इतनी बड़ी लेकर के क्या करूँगी मैं? एक ही शोरूम में पड़ी और डिलीवरी श्योर ये नहीं है कि बताना नहीं है। अरे नहीं है ये। अच्छा गाइस, बैड लग, ये वाली गाड़ी नहीं है। अभी भी आप गेस करते रहो कि गाड़ी कौन सी अंकिता ने ली है। पता चल रही है। देख, अंकिता की सिस्टर की डॉटर से मस्त लगता है ना, परफेक्ट फैमिली। चलो ना। ओके गाइस, तो अभी और वेट करना पड़ेगा। एंड एक सेकेंड अंकिता गई। एंड आप भूलना मत कि जो भी गाड़ी होगी, जैसी भी होगी, अच्छी होगी ऑब्वियसली क्योंकि अंकिता की चॉइस है। बट मैं करने वाला हूँ एक प्रैंक, और वो प्रैंक का आप अभी भी वेट कीजिए। ये दौड़ के आई, देखो आई। तो आप वेट करिए प्रैंक का भी। एंड लेट्स सी अंकिता ने कौन सी गाड़ी ली है। एंड उसको कांग्रेचुलेशन बोलना मत भूलना। अंकिता कौन सी ली है गाड़ी? पता चल जाएगा, क्यों ऐसा कर रहा है तू? तो फाइनली अंकिता ने मुझे बोला कि वो मुझे रिवील कर रही है कि उसने कौन सी गाड़ी ली है। तो आप लोगों को भी पता चलेगा। एंड लेट मी सी योर कमेंट्स कि कोई डिलीट करके चेंज मत करना।
एंड आई एम ऑल्सो वेरी एक्साइटेड गाड़ी देखने के लिए। कौन सी लिया, कहाँ पे, बाहर पड़ी है ना? नहीं बाल नहीं। तो यही वाली है। अरे नहीं है ये वाली। तो डोंट टेल मी ये वाली ली है तुमने। ये है टाड़ा। दिव्या अंदर ही बैठा हुआ देख। अरे हाँ, दिव्यांग अंदर बैठा हुआ है। मस्त है ना? हाँ अच्छी है गाड़ी, अच्छी है गाड़ी, कैसी लगी देखो? अच्छी है। पर ये वाला कलर क्यों लिया? नहीं, सिर्फ कलर की बात कर रहा हूँ, गाड़ी तो चल ठीक है। ये बजट हो गया। अच्छी लग वाइट कलर दोनों को। इस कलर वाइट बुरा नहीं है, अच्छा कलर है। बलेनो की जगह i20 लेनी ज़्यादा बेटर नहीं थी, यही बजट। क्या हुआ? अरे जनरली बोल रहा हूँ। मैंने दोनों देखा था, दोनों का तो बेटर ये मुझे लगा। तो अच्छी गाड़ी है, पर वाइट कलर और कितना सब कुछ किया और दूसरी बोल रहा है कि अच्छी लगी। अरे मस्त गाड़ी है, मैं सिर्फ बोल रहा हूँ कलर एटलीस्ट कोई और लिया होता था, ऐसा बोल रहा हूँ। सीरियसली मेरे को खराब करना है। कहाँ बेसिकली मेरे थॉट में बताऊँ मैं तेरे को क्या हुआ। अब मुँह लटकाना है तेरे को, गाड़ी ले ली, कॉन्ग्रेचुलेशंस कॉन्ग्रेचुलेशंस। अरे मुँह मत लटकाना, क्या हुआ अंकिता? गाइस अंकिता ने ये गाड़ी ली है जो कि है बलेनो। मैं आपको पूरी दिखाता हूँ 360 एंड अंदर से बाहर से सब जगह से दिखा रहा हूँ। हाय अंकिता, कॉन्ग्रेचुलेशंस। आज सुपर है, पता नहीं क्यों हिरेन का मुंह बहुत गंदा सा हो गया है। जब मैंने उसको बताया कि ये गाड़ी है एंड वो भी वाइट कलर में, तो इज लाइक मुझे पता है वो बिहेव कर रहा है अजीब सा, बट मुझे ना ये चीज़ बहुत फ्रस्ट्रेट कर रही है बिकॉज इट्स बिग डे फॉर मी। मेरी मॉम की बर्थडे है, मैं गाड़ी गिफ्ट दे रही हूँ मॉम को और आई डोंट नो व्हाई मेरा मूड इसने ख़राब कर दिया सच में। अरे नहीं गाइस, गाड़ी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही बढ़िया है। देखो आप लोग, बलेनो है वाइट कलर में, अंकिता का भाई अंदर बैठा हुआ है, तो सीख रहा है अंदर सब कुछ। एंड हाय अंकिता, कंग्रेचुलेशंस टू यू मॉम एंड हाय दिवांशी। गाड़ी कैसी लगी? कैसी लगी? गाड़ी कैसी लगी? मस्त। दिवांशी को भी गाड़ी बहुत अच्छी लगी। एंड अंकिता कंग्रेचुलेशंस। अंकिता मैं 360 ले रहा था यार। अब क्या हो गया? अच्छा ठीक है, अंकिता का अपने 360 से दिखाते हैं। ठीक है, खड़ी हो अंकिता। अंकिता कंग्रेचुलेशंस। एक और बार सबको एंड रियली सॉरी। क्यों? नहीं, वो तेरा मूड बिगाड़ा मैंने, कलर है उसके लिए। हाँ बट तेरा अजूब भी ऐसा लग रहा है कि यू आर नॉट हैप्पी विद कलर एंड विद कार। नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आई एम रियली हैप्पी फॉर यू एंड आई एम रियली हैप्पी फॉर द होल फैमिली। एंड मैंने सिर्फ मेरा सजेशन और एडवाइस रखा कि बलेनो की जगह i20 ज़्यादा बेटर थी और कलर वाइट की जगह पे और ले लेती तो बेटर था। मैंने सिर्फ इतने बताया ना तेरे को, और क्या? वो तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं तो वो तो अभी भी है, मैं तो कोई झूठ थोड़ी बोलूँगा। तू चाहती है मैं एक्ट करूँ ये? पर मैंने ऐसे बैठ देखा, गए। मुझे अच्छा लगा, इसकी बूट स्पेस अच्छी है और जो मुझे चाहिए फीचर्स वो सारे अच्छे हैं। बस तो दैट्स इट, परफेक्ट कार। ये रॉकिंग। आई कांग्रेचुलेशन। होप सो। हिरेन का तो बहुत गंदे है। मुझे जब मैंने रिवील किया टाड़ा करके तो मुझे लगा बहुत सुपर एक्सप्रेशन आएगी, उसके वैसे आए नहीं है। बट आप प्लीज़ कमेंट में बताना कि ये मैंने भी से लिया अच्छा लिया है या नहीं लिया, एंड आप लोग हैप्पी हो या नहीं हो। हिरेन जैसा फेक मत करना प्लीज़। मेरे को एक चीज़ बता, अरे फेक नहीं करो, मेरी एक चीज़ बताता हूँ तेरे को। हाय ये वाला हाथ दर्द हो गया। हाँ मैं एक चीज़ बताऊँ तेरे को, तो मजाक कर रहा था। तो प्रैंक सबको मालूम है। मैं बोला था देख, मैं तेरे को पता है अभी रिवील क्यों कर रहा हूँ मैं एक्चुअली, है ना, मैंने सोचा था ये कि यहाँ से बाहर निकलने के बाद तेरे को ड्रॉप करने के बाद वापस से मिलेंगे ना, सुन ना, उसके बाद मैं रिवील करूँगा। बट मैं नहीं चाहता था कि इतना स्पेशल मोमेंट, इतना स्पेशल दिन और गाड़ी की डिलीवरी से लेकर घर तक तेरे को मुँह बिगड़ा हुआ है। तू आधा घंटा खींचता ना तो मैं रोने लगती हूँ और सब लोगों के इसीलिए सामने देख, तू रिकॉर्डिंग टाइम देख, मैंने 5 मिनट भी नहीं खींचा है उसके। मैं नहीं चाहता था तेरा मूड बिगड़े, पर मैं चाहता था तेरे पे छोटा सा प्रैंक करना। एकदम छोटू सा प्रैंक था, प्रैंक अच्छा। ये देखो, ये हिरन को चिपक चिपक करती है। अंकिता कंग्रेचुलेशन। एंड सच बोलूँ
परफेक्ट चॉइस है, अमेजिंग कार है एंड परफेक्ट कलर फॉर होल फैमिली। बिकॉज वाइट देख, कोई और कलर ले लेना तो शायद तेरे भाई पे अच्छा लगता है, तेरे पे नहीं लगता। कोई कलर शायद तेरे पे अच्छा लगता है, तेरे भाई पे नहीं लगता है। दोनों पे अच्छा लगता है, शायद तेरे पे अच्छा नहीं लगता। तो दिस इज़ अ परफेक्ट फैमिली कलर एंड बलेनो इज़ अ अमेजिंग कार। मैं पूरा शूट करके आप लोगों को भी दिखाने वाला हूँ अंकिता की गाड़ी अंदर से और बाहर से। तो गाइज़ जल्दी से कमेंट करो, बहुत सारे कॉन्ग्रेचुलेशंस वाले एंड आप क्या सोचते हो इस गाड़ी के बारे में। एंड गाइज़ बस दैट्स इट। अभी आप वापस एक बार मॉम से मिला था अंकिता के, जिसको आपको बर्थडे विश करना है। बिकॉज अंकिता ने मॉम की बर्थडे पे ये स्पेशल सरप्राइज़ लिया है। तो लेट्स गो टूवर्ड्स मॉम एंड डैड। हम लोग गाड़ी देख के आए आपकी बर्थडे पे जो अंकिता ने ली है। कैसी लगी आपको? बहुत अच्छी। बहुत अच्छी लगी ना अंकल? कैसी लगी आपको गाड़ी? मेरे बेस्ट। सबको बेस्ट लगी और मुझे भी बेस्ट लगी, पर मालूम है मैंने छोटा सा प्रैंक किया तो उसको थोड़ा सा इग्नोर मत करना। प्रैंक को भी इंजॉय किया ऑब्वियसली। एंड ये भी बहुत एक्साइटेड है। बता दे देवांशी। कैमरे के सामने बता दे शर्मा कैसा? जाती है थोड़ा सा। गाड़ी कैसी है? आज सब लोग ऐसा करेंगे। इसकी मॉम एक्चुअली। हाँ, दिवांशी की मॉम से भी। रुको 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 रुको, कैसी लगी गाड़ी? हेलो। हेलो। बहुत ही मस्त है। ये अंकिता की सिस्टर है, हेलो। तो इनको भी बहुत फैंटास्टिक लगी। अब सिर्फ सिर्फ ड्राइव लेना बाकी है। हाँ, ड्राइव लेना बाकी है। अरे वो तो अब अपनी ही है, घर की खेती है। अब अंकिता के ब्रदर से बात करते हैं, उसको पूछते हैं कि गाड़ी कैसी लगी, क्योंकि मोस्टली वो चलाने वाला है गाड़ी को। एक सेकेंड। हाय दिव्यांग। तो ये अंकिता का ब्रदर है, जैसा मैंने बताया। गाड़ी कैसी लगी? बहुत सही। मुझे अभी जस्ट यहाँ पर आके अंकिता ने बताया कौन सी गाड़ी ली है और कौन सा है। नहीं, बहुत अच्छी गाड़ी है। बहुत अच्छी गाड़ी है और मोस्टली यही चलाने वाला, तो सबसे ज़्यादा मैटर करता है इसका रिव्यू। अच्छी है ना गाड़ी? बहुत अच्छी। कॉन्ग्रेचुलेशन। थैंक यू। तो गाइज़ ये था ब्लॉग प्लस छोटा सा प्रैंक अंकिता पे। एंड ये थी गाड़ी जो अंकिता ने ली है। आप उसका 360 एंड अंदर बाहर से गाड़ी का व्यू एंजॉय करो। क्योंकि इसको हिरन के साथ बैठना है। प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, हिट द बेल आइकन, लाइक द वीडियो, एंड कमेंट बिलो। बाय गाइस, लव यू, बाय।